तरक्की भी मोहब्बत भी यही पैगाम है मेरा। हमारे नगर परिषद वार्ड संख्या 2 की जनता तुझे सलाम और आदाब है मेरा। हमें इज्जत सभी की है वो चाहे कोई मजहब हो, अरे रहमान भी मेरे और श्री राम भी मेरा। हमारी सांस है तेरी, हमारा जान भी तेरा, हमारा आन भी तेरा, हमारा शान भी तेरा। रगों की खून से सींचूंगा तेरी बाग बागों में, अगर ये हक मुझे दे दो तो ये एहसान है तेरा, अगर ये हक मुझे दे दो तो ये एहसान है तेरा। नगर परिषद मोहिउद्दीनपुर सिवान वार्ड संख्या 2 के सम्मानित जनता जनार्दन, लोकतांत्रिक व्यवस्था के मालिकों, आदरणीय अभिभावकगण, सम्मानित नौजवान युवा साथियों, माताओं बहनों को, बड़े बुजुर्गों को, हमउम्र साथियों को, किसानों को, दलितों को, स्वर्णों को, चुनाव के इस समय में नगर परिषद मोहिउद्दीनपुर सिवान वार्ड संख्या 2 से सबसे योग्य, शिक्षित, कर्मठ, ईमानदार और सबसे जरूरी चीज विकासवादी सोच के वार्ड पार्षद आबिदा खातून पति डॉक्टर आमिर अली उर्फ सोनू बाबू जी के तरफ से आप सभी को मेरा हार्दिक प्रणाम है, सलाम है, आदाब है। मेरे प्यारे मतदाता साथियों, नगर परिषद मोहिउद्दीनपुर वार्ड संख्या 2 के समस्त जनता जनार्दन, अगले 5 साल का सवाल है। ऐसे में सोच समझ कर एक ऐसे प्रत्याशी का चुनाव करना है जो आप सबके सुख दुख की घड़ी में सदैव खड़े रहते हैं। तो मुझे कहते हुए खुशी हो रही है, डॉक्टर अब्दुल्ला जी के पोता डॉक्टर आमिर अली, जिनकी पत्नी आबिदा खातून, जिनका चुनाव निशान है कलम दवा छाप, जो कि ईवीएम मशीन में क्रम संख्या 1 नंबर पर है, 1 नंबर पर यानी कलम दवा छाप पर बटन दबाकर भारी से भारी मतों से विजयी बनाए। तो याद रखें दोस्तों, कलम दवा छाप, कलम दवा छाप, कलम दवा छाप। कलम दबात पर बटन दबाई हो, आबिदा खातून के अब की जीतई हो। कलम दबात पर बटन दबाई हो, आबिदा खातून के अब की जीतई हो। तदबीर बदल सकती है, तकदीर बदल सकती है, तदबीर बदल सकती है, तकदीर बदल सकती है। आपने अगर साथ दिया तो नगर परिषद मोहिउद्दीनपुर वार्ड संख्या 2 की तस्वीर बदल सकती है। नगर परिषद मोहिउद्दीनपुर वार्ड संख्या 2 की तस्वीर बदल सकती है। तो जी हाँ मेरे प्यारे मतदाता साथियों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी रोजमर्रा की परेशानियां खत्म हो जाए, आपके नगर परिषद मोहिउद्दीनपुर वार्ड संख्या 2 में आप हर दिन आप जिस समस्या से जूझते आ रहे हैं, आप चाहते हैं, आपका दिली ख्वाहिश है आपका नगर परिषद मोहिउद्दीनपुर एक आदर्श नगर परिषद बने और नगर परिषद मोहिउद्दीनपुर वार्ड संख्या 2 एक विकासशील नगर परिषद बने, तो मेरे प्यारे मतदाता साथियों, आपको सही चुनाव करना होगा ऐसे वार्ड पार्षद का जो आपके नगर परिषद मोहिउद्दीनपुर वार्ड संख्या 2 में कृत संकल्पित होकर अगले 5 वर्षों तक विकास को धरातल पर लाए। तो वो कोई और नहीं है मेरे प्यारे मतदाता साथियों, तो वो है आपके, हमारे, हम सबके जाने पहचाने डॉक्टर अब्दुल्ला जी के पोता डॉक्टर आमिर अली उर्फ सोनू बाबू जी की पत्नी आबिदा खातून, जिनका सुंदर चुनाव निशान है कलम दवा छाप, जो कि ईवीएम मशीन में क्रम संख्या 1 नंबर पर है। 1 नंबर पर यानी कलम दवा छाप पर बटन दबाकर भारी से भारी मतों से विजयी बनाए। तो याद रखें दोस्तों, कलम दवा छाप, कलम दवा छाप, कलम दवा छाप। वार्ड बन के ई हो जे आई है, सभे होई खुशहाल हो। सुनाए चाचा, सुनाए चाची, रही न केहू बेहाल हो। वार्ड बन के ई हो जे आई है, सभे होई खुशहाल हो। सुनाए चाचा, सुनाए चाची, रही न केहू बेहाल हो। सुनाए भैया, सुनाए भाभी, नाही भूलई हो। कलम दबात पर बटन दबाई हो, आबिदा खातून के अब की जीतई हो। कलम दबात पर बटन दबाई हो, वार्ड नंबर 2 के भगिया जबई हो। सबके हक पे इंसाफ लिख दूंगा, सबके हक पे इंसाफ लिख दूंगा, जर्रे जर्रे पर विकास लिख दूंगा। अगर आपका आशीर्वाद मिला तो एक नया इतिहास लिख दूंगा, एक नया इतिहास लिख दूंगा।
तो मेरे प्यारे मतदाता साथियों, इस बार के नगर परिषद मोहिउद्दीनपुर वार्ड संख्या 2 के चुनाव में एकजुट होकर, संगठित होकर, विकल्पित होकर, एकत्रित होकर साथ दें और सहयोग करें और सपोर्ट करें डॉक्टर अब्दुल्ला जी के पोते डॉक्टर आमिर अली उर्फ सोनू बाबू जी की पत्नी आबिदा खातून, जिनका सुंदर चुनाव निशान है कलम दवात छाप, जो कि ईवीएम मशीन में क्रम संख्या 1 नंबर पर है। 1 नंबर पर यानी कलम दवात छाप पर बटन दबाकर भारी से भारी मतों से विजयी बनाए। तो याद रखिए दोस्तों, कलम दवात छाप, कलम दवात छाप, कलम दवात छाप। वार्ड नंबर 2 में काम कर रही है, नाला रोड बनवई है हो, नल जल पूरा होई, सुनो ये चाचा वार्ड के पूरा सजई है हो। वार्ड नंबर 2 में काम कर रही है, नाला रोड बनवई है हो, नल जल पूरा होई, सुनो ये चाचा वार्ड के पूरा सजई है हो। सुनो ए बाबू, सुनो ए भैया, बटन दबई हो, कलम दबात पर बटन दबई हो। आबिदा खातून के अब की जीतई हो, कलम दबात पर